वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। देख सकते हैं दोस्तों, इतना लंबा और इतना बड़ा मटर का पौधा आपने शायद ही पहले कभी देखा होगा। मेरी खुद की हाइट 5 फीट है दोस्तों, और आप देख सकते हैं लगभग 4 फीट के बराबर ये पौधा मटर से भरा हुआ पूरा। दोस्तों एक्चुअली ये देहाती मटर है और इसका टेस्ट भी कुछ अनोखा होता है दोस्तों, बाकी मटर के अलावा बहुत ही लाजवाब होता है।